अगर डिस्क ब्रेक इतनी पावरफुल है तो आज भी कंपनियां ड्रम ब्रेक का यूज क्यों कर रही हैं? अब कुछ लोग कहेंगे कि रियर ब्रेक में उतना ब्रेकिंग लोड नहीं आता है, इसीलिए ड्रम ब्रेक ही काफी है और इससे मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी कम रहती है। लेकिन कॉस्ट तो छोड़ो, कार कंपनियों की मजबूरी है ड्रम ब्रेक देना। देखो, कार को फुल स्पीड में रोकने के लिए भले ही डिस्क ब्रेक अच्छे हैं, लेकिन पार्किंग ब्रेक के लिए आज भी ड्रम ब्रेक सबसे बेस्ट इंजीनियरिंग है। क्योंकि जब आप हैंड ब्रेक लगाते हैं तो ब्रेक शूज बाहर की तरफ फैलकर ड्रम से चिपक जाते हैं, जिससे गाड़ी आगे बढ़ने की कोशिश करे तो टायर के घूमने का मोशन ब्रेक शूज को और भी ज्यादा मजबूत से ड्रम की तरफ खींचता है। इससे बिना एक्स्ट्रा पावर लगाए ब्रेकिंग फोर्स अपने आप बढ़ जाता है। जबकि डिस्क ब्रेक में ऐसा नहीं होता है, उसे गाड़ी को रोक कर रखने के लिए लगातार क्लैपिंग फोर्स की जरूरत पड़ती है। यही कारण है कि कई कारों में पीछे डिस्क ब्रेक होने के बावजूद उसके अंदर एक छोटा सा छिपा हुआ ड्रम ब्रेक भी दिया जाता है, जो सिर्फ पार्किंग ब्रेक का काम करता है।